डियर फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट लेसन नंबर 7, दैट इज कॉल्ड एल्गोरिदम एंड फ्लो चार्ट. इन आवर डेली लाइफ वी कैरी आउट सर्टेन स्टेप्स इन ए सिक्वेंशियल ऑर्डर टू परफॉर्म ए टास्क एंड टू गेट ए डिजायर्ड रिजल्ट. ओके, लेट अस अंडरस्टैंड द अबव स्टेटमेंट विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल्स विद गिवन बिलो. ओके, सो हियर वन एग्जाम्पल इज गिवन टू यू, प्रोसेस ऑफ ब्रशिंग टीथ. टेक योर ब्रश फ्रॉम द सेल्फ. मीन्स हियर वॉट इज दैट, हियर द थिंग वॉट इट इज रिटन दैट, सुबह हम लोग जब उठते हैं ना तो एक सीक्वेंस रहता है, पहले ब्रश करना, नहाना, उसके बाद पूजा प्रे वगैरह करना, नाश्ता करके अपना स्कूल को निकल जाना या पापा को ऑफिस जाना, ऐसा जो काम करते हैं ना, तो उसका जो कुछ ऑर्डर रहता है, सीक्वेंस रहता है. सिमिलरली इट इज़ गिवन वन एग्जाम्पल, टेक योर ब्रश फ्रॉम द सेल्फ, टर्न ऑन द टेप ऑफ योर वॉश बेसिन, देन रिंस द ब्रश एंड टर्न ऑफ द टेप, अप्लाई टूथपेस्ट ऑन द ब्रश, स्टार्ट ब्रशिंग योर टीथ, क्लीन द ब्रश एंड rinse your mouth, take your tongue cleaner, clean your tongue, rinse your mouth again and clean your tongue cleaner. Finally you get the desired result, that is the shining white teeth and a clean mouth. So for white teeth and clean mouth के लिए ये सब सारे के सारे steps हम लोग जो day to day life या रोज करते हैं. Okay, then one algorithm it is written. Algorithm means what? What does it mean? Algorithm is a set of real sequential steps to solve any logical or mathematical problem. Algorithm is always written in simple language and prescribed manner so that anyone can understand the steps. Matlab, it is one kind of algorithm means what? Some program, small program, means anybody can see that, then they can able to understand the steps what it is written. Okay, so let us go for one example. Algorithm to set your school bag. तुम लोग जब स्कूल जाते हो तो बैग के अंदर तुम लोग क्या क्या रखते हो. ओके, तो स्कूल बैग का क्या एग्जाम्पल दिया है, सो लेट्स सी. फर्स्ट ऑफ ऑल स्टेप वन स्टार्ट. स्टेप टू, ओपन योर बैग. तुम लोग बैग ओपन करते हो. टेक आउट योर स्कूल डायरी. स्कूल का जो डायरी है वो डायरी हम लोग क्यों देखते हैं, सो बिकॉज फॉर टुमारो what are the subjects are there, what are the notebook we need to bring it, so all this thing to see that. See the timetable. Go to your bookshelf ho hum log ko jana hai to jo timetable ke hisab se books bhi nikalna padega. Clear? Next, take out the books and notebooks according to the next day schedule. Kal ka jo schedule hai uske hisab se hum notebooks ya textbook nikalenge. Keep them in the bag. मतलब वो सब सारे के सारे चीज़ हम लोग बैग के अंदर रखेंगे. Close the bag and stop. Close the bag, हम लोग चेन बंद कर देंगे. Then we have to stop it. Similarly, another example, that is algorithm to calculate the sum and average of three numbers. So here we have to find out the sum and average of three numbers. We are having three natural numbers. Here three numbers. हम लोग पहले उसका सम निकालेंगे एंड ये तीनों नंबर का एवरेज निकालेंगे. ओके, सो व्हाट आर द स्टेप्स. फर्स्ट ऑफ ऑल द स्टार्ट, देन इनपुट फर्स्ट नंबर ए, देन इनपुट सेकंड नंबर, देन इनपुट थर्ड नंबर. मतलब कोई भी नंबर का सम निकालोगे पहले नंबर को तो लेना पड़ेगा ना. सो ए बी सी आर द थ्री नंबर्स यू कैन से. फाइंड द सम ऑफ थ्री सम नंबर्स, दैट इज ए प्लस बी प्लस सी. ऑब्वियसली हाउ टू फाइंड द सम, यू हैव टू यूज द प्लस साइन, the summation, that is a plus b plus c. Find the average. So once you get the a plus b plus c divided by 3, you will get the average of three numbers. Then print average, that is the final, that is stop. Okay, you will get the average of three numbers. Then introduction to flowchart. Flowchart means what? A flowchart is a pictorial representation of step of an algorithm used for solving a particular problem. कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन में जो भी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं, दैट इज कॉल्ड फ्लो चार्ट. ओके, टू क्रिएट ए फ्लो चार्ट,
Different boxes are used which are connected to each other with the help of the lines. मतलब फ्लो चार्ट हम लोग कैसे डिजाइन करते हैं, अलग अलग स्ट्रक्चर रहता है बाई यूजिंग सम डिफरेंट डिफरेंट लाइन्स, स्ट्रक्चर ऑफ द लाइन्स विल बी डिफरेंट. ओके लेट्स सी डिफरेंट बॉक्स एंड देयर फंक्शंस. फर्स्ट वन फॉर स्टार्ट एंड स्टॉप बॉक्स वी आर यूजिंग द ओवल ओवल शेप यू कैन से. इट इज़ यूज इन द बिगिनिंग एंड एट द एंड ऑफ द फ्लो चार्ट. कोई भी फ्लो चार्ट का तुम डिजाइन कर रहे हो ओके सो स्टार्टिंग में एंड एंड में ये फिगर को यूज करना है. स्टार्ट एंड स्टॉप फॉर बोथ द प्लेस वी हैव टू यूज दिस स्ट्रक्चर. नेक्स्ट इज द इनपुट एंड आउटपुट. फॉर इनपुट एंड आउटपुट यू हैव टू यूज द इट इज व्हाट इट इज यूज फॉर एक्सेप्टिंग इनपुट एंड गिविंग द आउटपुट ऑफ द प्रोग्राम. यू जस्ट कॉल्ड इज रेक्टेंगल एंड स्क्वेयर प्रोसेसिंग बॉक्स फॉर यूजिंग स्क्वेयर यू कैन से. इट इज़ यूज फॉर राइटिंग द प्रोसेसिंग इंस्ट्रक्शंस अकॉर्डिंग टू द कैलकुलेशंस. फॉर डिसीजन एंड कंडीशन बॉक्स यू हैव टू यूज द डायमंड शेप. इट इज़ यूज फॉर चेकिंग और अप्लाइंग एनी कंडीशन इन द प्रोग्राम. कोई भी कंडीशन का हो प्रोग्राम में देन यू हैव टू यूज द डायमंड शेप. देन फ्लो लाइन्स. फ्लो लाइन मीन्स राइट लेफ्ट अफ डाउन. फॉर एरो मार यू नो दैट इज द यूज ऑफ एरो. फोर एरोस आर देयर अकॉर्डिंग टू यू हैव टू यूज इट. Then last one is the connector. From one line to another, yeah, one structure to another, you have to use the connector. Okay, connector means you can say connecting wires. Okay, these are used to connect one part of flowchart to another. Okay, as I said. Then last one, you see, with the help of flowchart, you can better understand with some example. प्रोसेसिंग ऑफ मेकिंग टी. तुम लोग चाय बनाने के लिए उसका क्या क्या प्रोसेस है वी कैन लर्न हियर. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू स्टार्ट. स्टार्ट मीन्स पहले काम स्टार्ट करना है. टेक ए पैन वाटर शुगर टी लीव्स एंड मिल्क. सो दीज आर द थिंग्स रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर योर टी. ओके चाय बनाने के लिए ये सब चीज़ चाहिए. पुट ऑन द पैन ऑन द गैस बर्नर एंड पोर वाटर इन टू इट. हम लोग उसके अंदर वाटर डालेंगे. ओके बर्नर को ऑन करेंगे. ओके सिमिलरली टर्न ऑन द गैस बर्नर. गैस बर्नर को ऑन करना है. एड सम टी लीव्स ग्रीन टी लीव्स व्हेन वाटर बॉयल्स. पानी जब गर्म होगा हम लोग उसमें चाय पत्ती डालेंगे. एड सम शुगर एंड मिल्क. देन उसके बाद हम लोग सब उसमें हम लोग क्या दूध डालेंगे एंड शक्कर डालेंगे. आफ्टर प्रोसेसिंग टेक ऑफ द पैन. बाहर निकाल देना जब प्रोसेसिंग हो जाता है. स्कैन द हॉट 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 टी इन ए कप एंड लीव्स द हॉट टी. सर्व द हॉट टी मतलब सर्व करना है टी को. देन हमारा काम हो गया. दैट इज द फाइनल स्टेप. ओके सिमिलरली अनदर ऑपरेशन दैट इज गिवन दैट इज द सम डिफरेंस एंड प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स. ओके सम निकालना है डिफरेंस निकालना है एंड प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स. ऑब्वियसली ए एंड बी आर द टू नंबर्स. वी कैन फाइंड आउट द सम मीन्स ए प्लस बी. वी कैन फाइंड आउट द डिफरेंस मीन्स ए माइनस बी एंड मल्टीप्लाइड मीन्स प्रोडक्ट. ओके तो यू सी एग्जाम्पल थ्री इज द वेरी इंपॉर्टेंट. ड्रॉ ए फ्लो चार्ट टू फाइंड द ग्रेटर नंबर एमंग द टू नंबर्स ए एंड बी. सपोज आई विल गिव यू टू अननोन नंबर्स A and B two, though both the numbers are unknown and they are A and B. Okay, you have to find out which number is the greater, A or B or both. Both are same number bhi ho sakta hai na. Okay, so let us start. First input A and B. That's why we have to select the enter input. That is a rectangular box. Then go to the is A equal to B. Jab A or B dono same hoga, to हम लोग यहाँ पे डिसीजन यूज किए. दैट्स व्हाई ये यहाँ पे डायमंड शेप यूज किए. देन इफ नो मतलब ए इज ग्रेटर देन बी यहाँ पे नहीं होगा तो क्या होगा. इधर राइट हैंड साइड देखो यस बोथ नंबर्स आर इक्वल देन वी विल डिस्कस लेटर. इफ द ए इज इक्वल्स टू बी नॉट मतलब ए के साथ बी सेम नहीं है देन क्या करेंगे हम लोग दूसरा कंडीशन क्या चेक करेंगे. इफ ए के साथ बी सेम नहीं है तो
वी कैन थिंक दैट ए इज ग्रेटर देन बी, ए इज ग्रेटर देन बी, तो इफ इफ आंसर इज येस देन ए इज ग्रेटर देन बी, वन रेक्टेंगुलर बॉक्स वी हैव टू राइट डाउन. इफ ए इज ग्रेटर देन बी आंसर इज नो देन वी हैव टू राइट डाउन बी इज ग्रेटर देन ए, इट्स रिवर्स स्टेटमेंट वी नीड टू राइट. देन फाइनली ऑल थ्री आर मर्ज्ड, देन वी कैन फाइनली गेट द आउटपुट दैट इज द स्टॉप एंड व्हिच वन इज ग्रेटर यू कैन इजीली फाइंड आउट द आउटपुट. ओके सो इन दिस वे यू कैन गो फॉर फ्लो चार्ट टू फाइंड आउट द डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स विद डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस. ओके.